हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल एनके फार्मा में, जिसमें मिलती है आपको दवाइयों से रिलेटेड जानकारी इन्फॉर्मेशन। आप आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों टोरेक्स सिरप के बारे में। टोरेक्स सिरप क्या होती है, किस कंडीशन में टोरेक्स सिरप का इस्तेमाल किया जाता है और क्या इसके साइड इफेक्ट्स होते हैं, जानेंगे आज के इस वीडियो में। तो दोस्तों, वीडियो में अंत तक जरूर बने रहें, वीडियो को स्किप ना करें। यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम ऐसे ही दवाओं से रिलेटेड, मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी आप लोगों के लिए लाते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं दोस्तों टोरेक्स सिरप आगे टोरेक्स सिरप, इसको भी टॉप फार्मास्यूटिकल द्वारा बनाया जाता है, जिसका इस्तेमाल खांसी के इलाज में किया जाता है। यदि आपके घर में किसी व्यक्ति को खांसी चल रही है तो ऐसी कंडीशन में आप टोरेक्स सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। टोरेक्स सिरप एक कॉम्बिनेशन दवा होती है जो कि मुख्य रूप से 4 दवाओं से मिलकर बनी हुई है। ये चारों दवाएं आपस में मिलकर सर्दी, खांसी व जुकाम को कम करने में मदद करती है। यदि हम बात करें दोस्तों इसके केमिकल कंपोजिशन की, तो इसमें डाइफेनहाइड्रामाइन देखने को मिलता है, अमोनियम क्लोराइड देखने को मिलता है, टेपेन हाइड्रेट देखने को मिलता है और सोडियम सिट्रेट देखने को मिलता है। इन चारों दवाओं से मिलकर टोरेक्स सिरप को बनाया जाता है। टोरेक्स सिरप यानी कि अलविदा खांसी। आपको किसी भी तरह की खांसी चल रही हो, ड्राई कफ हो, बैड कफ हो, ये दोनों तरह की खांसी में आरामदायक होती है। इसे टॉप फार्मास्यूटिकल द्वारा बनाया जाता है दोस्तों, जिससे कि आप 138 रुपए देकर किसी भी नजदीकी मेडिकल स्टोर से खरीद सकते हैं, या 2 वेरिएंट्स में अवेलेबल होती है। 138 रुपए में आप 100 ml खरीद सकते हैं और इसका एक छोटा पैकेज आता है, जिससे कि 78 यानी कि 78 रुपए देकर आप किसी भी नजदीकी मेडिकल स्टोर से खरीद सकते हैं। यदि हम बात कर लें इसकी केमिकल कंपोजिशन की, सॉरी, साइड इफेक्ट्स की, तो साइड इफेक्ट्स में आपको देखने को मिलता है नौसिया हो सकता है, उल्टी हो सकती है, पेट में दर्द हो सकता है, नींद आ सकती है, चक्कर आ सकते हैं, व किसी प्रकार की एलर्जिक रिएक्शन देखने को मिल सकती है। यदि हम बात करें दोस्तों टोरेक्स सिरप को इस्तेमाल किस प्रकार करना चाहिए, तो यदि आपके घर में जिस व्यक्ति को खांसी है, जिस पेशेंट को खांसी है, उसको उम्र 14 साल से आदमी की को आप 10 ml दे सकते हैं, और यदि कोई बच्चा है जिसकी उम्र 14 साल से कम है तो आप उसे 5-5 ml टोरेक्स सिरप दे सकते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमने जाना टोरेक्स सिरप के बारे में। आई होप कि आपको आज की वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।